ଆଜିର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଅଫ୍ ଓଡ଼ିଆ ଷ୍ଟଡିଜ୍ ଆଣ୍ଡ ରିସର୍ଚ୍ଚର ଚେୟାରମ୍ୟାନ୍ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ଅତ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରିୟ ଆଦରଣୀୟ ଆମ୍ବାସାଡର ଅବସର ବେଉରିଆ ମହାଶୟ, ଆଜି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଅନ୍ୟତମ ମୁଖ୍ୟ ପୁରୋଧା ଏଆଇସିଟିର ଚେୟାରମ୍ୟାନ୍ ପ୍ରଫେସର ଅନିଲ ସହସ୍ରବୁଦ୍ଧେଜୀ, ଦୁଇଟି ଆଇଆଇଟିର ଡାଇରେକ୍ଟର ଆଦରଣୀୟ ତିୱାରୀଜୀ, ଖଡ଼ଗପୁର ଆଇଆଇଟିର ଡାଇରେକ୍ଟର ଆଦରଣୀୟ ପ୍ରଫେସର ରାଜା କୁମାରଜୀ, ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆଇଆଇଟିର ଡାଇରେକ୍ଟର ପ୍ରଫେସର ବୁଦ୍ଧ ଚନ୍ଦ୍ରଶେଖର, ଡକ୍ଟର ସୁବ୍ରତ କୁମାର ପୃଷ୍ଟି, ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ଓଡ଼ିଶାର ଅତ୍ୟନ୍ତ ଶ୍ରଦ୍ଧା ଓ ଅତ୍ୟନ୍ତ ସମ୍ମାନନୀୟ ବରିଷ୍ଠ ଗୁରୁଜନମାନେ, ଯୁବସାଥୀମାନେ, ସାମ୍ବାଦିକ ବନ୍ଧୁଗଣ, ମୋ ପାଇଁ ଆଜି ଏକ ପରମ ଆନନ୍ଦର ଦିନ, ପରମ ଗୌରବର ଦିନ। ଏଇଥର ମନ୍ତ୍ରିମଣ୍ଡଳର ପରିବର୍ତ୍ତନ ପରେ ଶିକ୍ଷା ବିଭାଗର ଦାୟିତ୍ୱ ତୁଲାଇବା, ଏ ଭିତରେ ପାଖାପାଖି 100 ଦିନ ମୋର ବିତିଛି। ଜୁଲାଇ 7ରୁ ଆଜି ଅକ୍ଟୋବର 18, ଏ 104 ଦିନ ଭିତରେ ଯଦି ଡେଲିଭରେବୁଲ୍ସ ଯଦି କିଛି ହିସାବ କରାଯାଏ, ମୋ ପାଇଁ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଗୌରବର କଥା ଏଇ ପାଇଁ ଯେ ଆଜି ଏ 100 ଦିନ ଭିତରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଆଲୋଚନା କରିକି ଆମ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ପ୍ରଫେସର ଚନ୍ଦ୍ରଶେଖର, ଅନିଲ ସହସ୍ରବୁଦ୍ଧେଜୀ, ଡକ୍ଟର ପ୍ରଫେସର ଆମ୍ବାସାଡର ବେଉରିଆ ଉଲ୍ଲେଖ କରୁଥିଲେ ଯେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ, ଆଗାମୀ ବର୍ଷେ 2 ବର୍ଷ ଭିତରେ ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ ଭଳିଆ କ୍ଲିଷ୍ଟ ବିଷୟ ଆମର ଓଡ଼ିଆ ପିଲାମାନେ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଡିପ୍ଲୋମା, ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ, ଏମ୍ଟେକ୍ ଏଗୁଡ଼ିକ ପଢ଼ିପାରିବେ। ଏହାର ଏକ ବୁଝାମଣା ପତ୍ର ଯେଉଁଭଳିଆ ମହାନୁଭବମାନେ ଏଠି ବସିଛନ୍ତି, ଆମ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ବିଶ୍ୱର ଅନ୍ୟତମ ପ୍ରାଚୀନ ଭାଷା, କ୍ଲାସିକାଲ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍। ପ୍ରଫେସର ପଟ୍ଟନାୟକ ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି, ଓମକାର ବାବୁ ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି, ଏଠି ଡକ୍ଟର ଦାମୋଦର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ମହାଶୟ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି, ଉତ୍କଳ ୟୁନିଭର୍ସିଟିର ଭାଇସ୍ ଚାନ୍ସେଲର ଡକ୍ଟର ସବିତା ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି, ପ୍ରଫେସର ଥୋରାଟ ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି। ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଏଭଳିଆ ଏକ ଆବେଗପୂର୍ଣ୍ଣ ଆଉ ଯାହାର ଭବିଷ୍ୟତ ସାଙ୍ଗରେ ସମ୍ପର୍କ ଅଛି, ମୁଁ ଜାଣେ ଆସନ୍ତାକାଲି ଖବରକାଗଜ ଗୋଟେ ବିତର୍କ ଆରମ୍ଭ ହୋଇସାରିଛି। ଏଠି ମାନ୍ୟବର ସେନାପତି, ଆମର ଏନ୍ସିଆର୍ଟିର ପୁରୁଣା ଡାଇରେକ୍ଟର ବି ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି, ଗୋଟେ ଡିବେଟ୍ ଆଗରୁ ବି ଚାଲେ, ଆମେ ହିନ୍ଦୀ କାହିଁକି ପଢ଼ିବା, ଆମେ ଓଡ଼ିଆ ଲୋକମାନେ ଆମ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ପଢ଼ିବା, ନହେଲେ ଇଂଲିଶ ପଢ଼ିବା। ଇଂଲିଶ ତ ଆଜି ଗ୍ଲୋବାଲ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍, ଏଥିରେ କୌଣସି କାହାର ଦ୍ୱିମତ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଇଂଲିଶ ବଦଳରେ ଓଡ଼ିଆ ପଢ଼ିବା ନେଇ ଏ ପ୍ରକାର ଗୋଟିଏ ତର୍କ ବିଭିନ୍ନ ଭାଷା ଭିତ୍ତିକ ଅଞ୍ଚଳରେ ଅଛି, ଆମ ଓଡ଼ିଶାରେ ବି ଅଛି। ମୋର ଗତ ବିଭାଗ ବେଳେ ମୋର କିଛି ଅନୁଭବ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଏଇଥର ମୁଁ ଏ ପାଇଁ ଆଉଥରେ କଥାକୁ ଦୋହରାଇବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି। ଏଇଥର ଦାୟିତ୍ୱ ନେବା ପରେ ଜର୍ମାନ ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ଗୋଟିଏ ଶୁଭେଚ୍ଛା ପତ୍ର ମୋ ପାଖକୁ ଆସିଲା, ମୁଁ ତାକୁ ଏପଟ ସେପଟ ପଢ଼ିକି ଯେତେବେଳେ ଡାକ ଖୋଲିଲି, କୌଣସି ବିଦେଶର ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ଡାକ ଆସିଲେ ମୁଁ ନିଜେ ହିଁ ତାକୁ ଖୋଲିଥାଏ, ତାକୁ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଖୋଲିଲି, ଅଚାନକ କିଛି ଅନ୍ୟ କଥା ମୁଁ ଭାବୁଥିଲି, ଅଚାନକ କେଉଁ ଭାଷାରେ ଲେଖିଥିଲି, କେମିତି ଲେଖିଲେ ସେ ମୋତେ, ପରବର୍ତ୍ତୀ ପୃଷ୍ଠାରେ ତାର ଇଂଲିଶ ଅନୁବାଦ ଥିଲା, ଚିଠି ଥିଲା ଜର୍ମାନରେ। ତେଣୁ ଜର୍ମାନ ମନ୍ତ୍ରୀ ଜାଣିନଥିଲେ ଯେ ଇଏ ଅଧମ ଓଡ଼ିଶାର ଭାରତର ଶିକ୍ଷାମନ୍ତ୍ରୀ ଜର୍ମାନ ଭାଷା ଜାଣିଥିଲେ। ଆମେ କେହି କହିପାରିବା ଯେ ଜର୍ମାନ କୌଣସି ଦୃଷ୍ଟିରୁ ପଛୁଆ ଦେଶ, ଆମେ ସମସ୍ତେ ଦେଶ ବିଦେଶକୁ ଯାଇଛନ୍ତି। ଇ କହିଲେ ଆମ୍ବାସାଡର ବେଉରିଆ ଯେ କୌଣସି ବି ଆମେ ଏ ପ୍ରକାର ଭ୍ରମରେ ରହିବା ଉଚିତ ନୁହେଁ ଯେ ଇଂଲିଶ କହୁଥିବା ଅଞ୍ଚଳ ଗୁଡ଼ିକ ହିଁ କେବଳ ବିଶ୍ୱର ପ୍ରଗତିଶୀଳ ଅର୍ଥନୀତି, ଏ ପ୍ରକାର ନୁହେଁ।
यूरोप भितर भी बहुत देश अच्छा जो मैंने इंग्लीश कहते ना यूएन रड़ी को यूरो बड़ी को मुझे जब ब्रसेल्स प्रथम थर कर लोकसभा सदस्य भाव जा मो बड़ आश्चर्य थिला जे यूरोप मोर धारणा थिला से 2005 बेले बोधे संपूर्ण यूरोप इंग्लीश कहो कि मुझे बुझी इटाली लोक बिल्कुल प्राइवेट कन्वर्सेशन इंग्लीश में कहे जिते भाषण दवापी जी इटाली भाषा कहे स्पैनिश भाषा कहे जर्मन भाषा कहे जापानीज केबे भी इंग्लीश भाषा कहे ना चाइना आज विश्वर एत बड़ अर्थनीति है से मैंने इंग्लीश जाणी ना इंग्लीश जाणवा उचित नुह ए प्रकार तर्क मुझे ना कि सत्य भी नुहे से आज शक्तिशाली सेठिकार बहुसंख्यक समाज तार निज भाषा अभिव्यक्ति कर राष्ट्रीय शिक्षा नीतिर सबुठू बड़ रेकमेंडेशन जदि 10 आम गणमा ता भितर मत लगे सबुठू बड़ रेकमेंडेशन भारतर शिक्षा व्यवस्था को मातृभाषा आधारित करने पड़ो हिंदी नुहे संस्कृत नुहे मातृभाषा आधारित करने पड़ो जार जोटा मातृभाषा आम ओडिया लोक मैंने मातृभाषा मुझे के भावे ये सरसर पटनायक बस बहुत गुरुजन मैंने बस ये विशु महाराणा कौन इंग्लीश जाना ना सी डॉक्टर तिवारी आपके वहां कोई स्टूडेंट था तिवारी जी विशु महाराणा हमारे वहां तो IIT था नहीं कोई था मैंने वो जो कोणार्क का मंदिर बनाया था ऐसा कोई स्टूडेंट आपके वहां पढ़ा था क्या आप ही थे नहीं तो रत्न खड़ा पूरा IIT वो जाइ जन गोप पाखे गोटे गाँ से गाँव को जन मोर बंधु देहांत घरे बस मुझे से गाँव को गला बेले मुझे देख ली जो विचित्र प्रकार पोखरी अच्छे पोखरीर लंबा 4 किलोमीटर खंडे चौड़ा 500-600 मीटर मुझे पोखरी देख नी गाँ पोखरी डिसेम्बर बसला घंटे दुर्घटना गाँव में बीतेली बुझे पोखरी एमती कम तुम गाँव में गाँव टा पोखर दुई कड़े बोलिए पोखरीटा तुम गाँव लोक मैंने पथर बुहा पोखरी कोणार्क किंबा पुरी रे जो बड़ मंदिर है से मंदिर पथर तो से आखपाखे मिले कोणार्क पुरी किंबा लिंगराज पाखापाखी बोले टिके थी पाठगढ़ आड़ गले पथर मिलू किंतु कोर एरिया कोणार्क किंबा पुरी अंचल पथर तो कौटु तो कौटू बाहर को जा तो मेन लैंड रु गला से तो कौ हाथी बोह के नहीं ना केनाल सिस्टम थिला केनाल रे को भेड़ा पके कि पत्थर को निया जाइतला से पई केनाल गोटे खोला जाइतला या को ए प्रकार डिजाइन कर किबा कोणार्कर उच्चता कोणार्कर कारुकार्य कोणार्कर आर्किटेक्ट कोणार्कर साइंटिफिक कोटिंग निश्चित किसी केमिकल कोटिंग तो लगा जाइतिबो नहले एते सालाइन वेदर रहिछि कि देखत या को लेखिला बेले या को करला बेले किए इंग्लीश जानी ना किए जापानी भाषा जानी तेणु तो जो समाज में एति डेप्थ अच्छे साइंटिफिक क्वालिटी आम कमी बांधिकी रखा आमर जो जाते मत जन कहला तुम्हें कौन भावु जो आम बणिक मान नाविक मान जाते सी कौन यू आम पारादीप पटु जाकि सीधा तलू खसी जाते से पवन रे गोटे पक्षर पवन रे जाते सिंहल पर्यंत जो मत भारत इतिहास कार जो मत बुझे तुम्हें किए ओडिया लोक मैंने आम शुणी आम समस्त गर्व अच्छे आम यू बुद्धिजीव ओडार सिंहल को सिंहली लोक मान मूल उत्पत्ति ओडार कि आंध्रर कलिंगपट्टनम अंचल ए प्रकार गोटे धारणा अच्छी ए प्रकार एक ऐतिहासिक किंवा वैज्ञानिक किसी प्रमाण मिलू कहीं सिंहल गले कहते व्यापार है बाली सुमात्रा सांगे आमर व्यवसाय तो किए कहते सिंहल सांगे कि लोक मैंने सिंहल सिंहली लोक मैंने ओडिया लोक मैंने से कहला जो पवन रे आग जाए तल को
सिंहल पर्यटन श्रीलंका पर्यटन पुणी गोटे उल्टा पवन जाए जाभा पर्यटन एटा थिला नेविगेशन रो रूट एटा कोनो बिना वैज्ञानिक समाज जाकु केबे भाबी परथि बुंदु सेतेबे कथाबार्ता हला बेले कोनो तांकर मराइन कोडिंग सिस्टम एउटा कोनो फ्रेंच लैंग्वेज रे थिबो ओडिया भाषा रे थिबो तनो आउ कोठी करमै भाबीबा आम भाषा रे तनो एउटा कइ जो वितर्क जो कोटे एक प्रकार गोटिए हीनमन्यता जे आम ओडिया भाषा रे रहिले कहिले कोले में पछै जिबा एटा तो बिल्कुल भूल धारणा जो राज्य भारत वर्ष रे ब्रिटिश उपरांत भारत वर्ष रे विगत 75 वर्ष भीतर परे वो आम स्वतंत्रता 75 वर्ष हो तार 10 वर्ष आगुरु 11 वर्ष आगुरु भारत प्रथम भाषा भित्तिक ओडिशा आम प्रथम भारत भाषा भित्तिक राज्य भाव भारत स्थापित होता से राज्य को आउ 15-16 वर्ष पर शतवार्षिक आम पालन करवा ओडिया भाषा आधारित राज्य मु भावुँ से आम भाषाटा को जदि आम आहरी तल को नहीं पार एनईपी गोटे शब्द बारंबार लगा जाए पाला भितर क्रिटिकल थिंकिंग को बढ़ेवाई पड़ो पिला भितर जी जिते अधिका जिज्ञासु या कौन पाई आम समझ भल छोट पा को देखे से पचार पेन्टा कौन पाई धरचु या कौन पिंधिचु आम को बाल्य चपलतार कथा को भल लगे कि वैज्ञानिक से समय मन भितर सब प्रश्न आसे से प्रश्न को जदि ठीक उत्तर मिले से अब्दुल कलाम पे ना से धर्मेन्द्र प्रधान हो जाए आवेजी ये जो बेटा के से जो माँ तो पढ़ी नहीं क्वांटम फिजिक्स कि माँ जो रोसे कर फिजिक्स अच्छे एवं मत ये जो आम एनसीईआरटी वाला डॉक्टर सेनापति जो दुनिया से मैंने मत कहला कि आम गोटे जो आम कोरोना है गोटे अल्टरनेटिव मेथोडोलोजी बाहर करवर कमी कह आम जो माँ को तर रोष करवा बेले केहम पकेला के चाउल पकेला मुठे चाउल सहित माँ तो मापू ना कि घरे के ग्राम चाउल पकेब तार मुठा भितर कालकुलेसन अच्छे डाली के पकेब लुण के पकेब हलदी के पकेब ये अल आर मैथमेटिक्स अल आर कालकुलेसन एटा किए जाने माँ जानी माँ तो कुछ पढ़ी पाठ मेट्रिक्स पढ़े नहीं सी कालकुलेसन जानी नहीं कंप्यूटर तर ना तर गुगल टिपिक से हिसाब कर माँ बुझे केमी ता पु माँ या कौन करलु या क्रिटिकल थिंकिंग कह क्रिटिकल थिंकिंग जिते बड़े मातृभाषा हे माँ ताक जिते बुझेब से विशु मारणा हम तेणु यही आज जो उपक्रम आज ये आमर ओडिया स्टडीज एंड रिसर्च आईओएसआर आउ एआईसीपी अनिल जी किसी दिन पूर्वे मत भेटाप गोटे लेखा देखे कि आज आम पांचटा भाषा रे 14 कॉलेज रे आमर ए वर्ष आरंभ हो गल मैंने ओडिया भाषा प्रति आप कहीं अनादर आम ओडिया भाषा भी करूँ से कह आप व्यवस्था करूँ आम करदेव पर मोर मन पड़ा सुब्रत बाबू कथा अवसर बाबू कथा ओंकार सार कथा आम शिवरा शिवरा पाई मैंने मतलब किसी दिन पूर्व भेटी से कहे आप कम टे लगत मुझे खुशी उभय संस्था मिसिक एआईसीटी भाया प्रेस्टिजियस संस्था एम इंस्टिट्यूट ऑफ ओडिया स्टडीज एंड रिसर्च उभय संस्था मिसिकी फिलान्थ्रोपिक मोड रे को लेनदेन रे नहीं फिलान्थ्रोपिक मोड रे या तैयारी करी ये मुझे देखु बहुत इंजीनियरिंग कॉलेज रो बंधु माने उपस्थित अच्छा टेक्निकल आवश्यकता आपको जना अच्छी एने भाषा विशार उभय को जोड़ेबार आर्किटेक्ट टेक्नोलोजी बुद्ध चंद्रशेखर भाया जोड़े युव बंधु मोर तैयारी कर सारी एआईसीटी चेयरमैन ए प्रच्छन्न आशीर्वाद अच्छी इंजीनियरिंग कॉलेज गला जानते एआईसीटी चेयरमैन महत्व कौन आजिकल समय बदलें कि ना एआईसीटी दत्त जावाप पड़ू ना अनलाइन हो जा ना आ लक्ष्मी दर्शन नहीं तो शिव सरस्वती दर्शन पूरा ये बहुत
मुझे तो अनिल जी को जाने बहुत पिला दिन अनिल जी को जाने आज धीरे धीरे देश में परिवर्तन होते मुझे बहुत प्रसन्न जो AICT आम ओडिया संस्था मिसिकी आगामी आप समस्त सहयोग दरकार समाज गुरुजन मानक सहयोग दरकार किसी कमी रही पारे एवं भी आम के आम फेसबुक आम जीवन में टेक्नोलोजी आसी सारा आम जीवन में टेक्नोलोजी आसी सारा फेसबुक आम इंग्लीश किसी पकोवा तो ट्रांसलेसन आम हिंदी किंवा ओडिया कर देखिवा जे पुरुषा स्त्रीलिंग हो जाने गैप अच्छे गैप को पूरा करार दायित्व आम समस्त टेक्नोलोजी रे गोटे सीमा अच्छे कि टेक्नोलोजी रे जीवन भर्ती कर दायित्व भाषा शास्त्री मान विद्वान मान क्रिटिसीजम हवा अच्छे आज ओंकार बाबू बड़ बाहर भाया जन विद्वान लोक NIT रे एते एते पिला पढ़े एवं पुणी दल मूर्ख को बाहर करने बाहर ये हम आलोचना मुझे आप दूर कहीदे बहुत चिंता करमको जो या मोर पूरा विश्वास मोटे ये आज विश्वास नुह मुझे मोर हेतु हवा दिन मुझे जिते बड़े मोर गोटे कल्पना है जे आम ओडिया मैंने कौन कर डॉक्टर आचार्य मत पाठ पढ़ाऊ आंथ्रोपोलोजी मुतत्व पढ़ु मनीष मान विषय पढ़ुरी से पढ़ला बेल मो मन आम ओडिया लोक मैंने कौन कर मो मन में विश्वास अच्छी जो ओडिया लोक मैंने आम आउ थे विश्वर एक नंबर अंचल हो पार आमर ओडिया पिला हाथ में गोटे क्रिटिकल थिंकिंग बढ़ावा पड़ो जो आम पाखे गोटे नुआ करने आम DNA रे से कथा गुड़ाक अच्छे जो दुई तीन छोट छोट उदाहरण दिल आ 50 उदाहरण देपरि कोरापुट तो धान या पृथ्वी धान आरंभ होता कोरापुट कृषि विज्ञान साहित्य संस्कृति को गुण में ओडिया जाति कम ना या ग्लोबल स्टैंडर्ड को नापी ग्लोबल कंपिटिशन नापी भाषा आम सहायक हम बाधक हमें ओडिया भाषा मध्यम आम या आज ये दिगरे आज गोटे बड़ उपक्रम बंधुगण दु तीन टी कथा केवल नवेदन आपण देखिकी चाहिए जिते 50 वर्ष आम 100 वर्ष दिले ओडिया भाषा आधारित आगामी 25 वर्ष जो 25 वर्ष दुटा घटना हम आम देश को इंग्रेज मानक मुक्ति हबारे 100 वर्ष हम 2036 आम भाषा भित्तिक राज्य को भी 100 वर्ष होते आम ओडिशा को कौन किम देखा ओडिशा रे तीन चार मूल समस्या अच्छे ओडिशा रे तीन चार समस्या भितर है जे आम पिला माने कौन से आज आज कि मुझे ओडिशा माने पर मुख्यमंत्री को गोटे कथा थे भेटिकी आलोचना आप करूनी कि रियलिटी आपण सरकार खाता उठे कहपरा जाइ मो ना कह कहले भल मु खुशी हेबी मुझे कहली बोली का सकाल जी मुख्यमंत्री को आप बुझे पारे मुतज्ञ हे आपखे ये बुझे थी जे आज गोटे न्यारेसन चलिए ओडार आम भोकर भूगोल को मिटेदेलु ठीक कथा यदर दुमत किसी नहीं ओडार धान उत्पादन बढ़ी ओडिशार डाली उत्पादन बढ़ी ओडिशार पनीपरिया कड़े भारत बर्षर गोटे अग्रणी राज्य एगुड़ाक भल कथा किंतु ओडिशा सरकार स्वास्थ्य समीक्षा को जदि गहन भाव अध्ययन कराए गोटे विचित्र स्थिति धारण को आसू भुवनेश्वर में आम गोटे वर्गर समाज पछुआ वर्ग दलित आदिवासी गरीब श्रेणी वर्गर पिला मानकर छुआ माने पुष्टिकर खाद्यर अभाव भोक मिंटी एथेर दिमत किछि नाही किंतु पुष्टिकर खाद्य अभाव एक्जाक्टली माल न्यूट्रिशन कहबी नहीं आज माल न्यूट्रिशन पॉलिटिकल टर्म हो सारी किंतु या मोर आपत्ति भी किछि नाही सरकार मानकर केवल दायित्व अच्छे ए प्रकार विश्वास रे मुँह भी ना या समाज अधिकार दायित्व अच्छे आम समस्त को जिते 2036 पहुंचा आम या
15 वर्ष पर्याप्त। आज जदि 4-5 वर्ष 10 वर्ष 15 वर्ष पिलाटा माल न्यूट्रिशन अच्छी से 15 वर्ष पिलाटा आगामी 15 वर्ष पर 30 हेतिबो से समाज रे नेतृत्व चाहतिबो वर्किंग फोर्स हेतिबो। आज जे जन्म नबो से आगामी 15 वर्ष पर 15 वर्ष पिला हबो से वर्ष मैट्रिकुलेशन परीक्षा दोथबो ता पेटर हो तो क्षुधा न थई पारे किंतु ता मस्तिष्क को यदि न्यूट्रिएंट न पहुंचितिबो ताहाले तार क्रिटिकल थिंकिंग रे भी चैलेंज आसीबो। तेणु ओडिशा रा गोटिया बड़ा समस्या सामाजिक समस्या को कहूँ सामाजिक समस्या ला ओडिया पिला माना को न्यूट्रिशन ने जोड़ीबा पाई पड़ीबो। हम समस्त दायित्व या विषय चिंता करबा पाई द्वितीय चैलेंज हमर भाषा भाषा को असंत हम समस्त मिसिक उपयोग करबा ट्रांसफॉर्मेटिव टूल बा परिवर्तन रे द्योतक भाविया को कैटलिस्ट भाव यूज करबा शिक्षा को रोजगार अभिमुखी करबा केबे केबे भाबे जदि आम राज्य 60-70 किमा तार टिके पूर्व जो माने आमर एमएलए एमपी होतले 80 पर्यंत सेमानकर प्रमुख एजेंडा कोन थिला ताको अंचल प्रमुख एजेंडा थिला पंचायत रे स्कूल खोलेबा ब्लॉक रे कॉलेज खोलेबा। जदि मने पकांतु जदि आमर से प्रकार नेतृत्व ब्लॉक औ पंचायत रे स्कूल कॉलेज न खोले थांते और ये मुझे बहुत बंधु मान को देखु जी आपण माने इंजीनियरिंग कॉलेज डिप्लोमा आईटीआई आउ कॉलेज न खोली थांते ताले उड़िया पिला माने कौन कर थांते ये भाविबा पई पड़िबो। आम पिलांकर एम्प्लॉयबिलिटी कौन दुई दिन तले मोर खबर कागज रे पढ़िली जे किस रे किट किट रे बधे किट रे बधे जापानीज लैंग्वेज रो सेंटर खोला जाय छे बहुत साधु उद्यम किट कर्तृपक्ष को धन्यवाद दूसार डॉक्टर आचार्य को डॉक्टर आचार्य कहले तुम्हें अधम तुम्हें किट नहीं खुशी हो तुम विश्वविद्यालय दी जन जापानी भाषा रो शिक्षक अच्छा मुझे जान नी मोर मैडम ये बसते बोली मैडम को डॉक्टर आचार्य कथा पहुंचे दौर मोर संकोच मु कहले राज्य सरकार ला मानिबे न मानिबे पुणी मु कहले कोन कहले मु बंधु अरुण सब उल्टाड़े पलैबे मैडम पुणी डाक धमके देवे तेरे मुझे संकोच रही मैडम बस कही दूसरी जापान सांगे प्रधानमंत्री दीटा चुक्ति करपान लोक मान बयस अधिका हो गलानी जापान युवक मान संख्या कमीगला काम करने से लक्ष लक्ष भारतीय युवक युवती चाहूँ से कम करने भारत बर्षे जो काम गोटे पिला कले 30,000 टका मिल जापान गले लक्ष टा मिल गोटे सर्त जापानीज भाषा शिखेप पड़ो मुसिक ये कौन करी एटा ये प्रपर्टी दुखने है खड़गपुर आईआईटी प्रपर्टी पचपड़े भुवनेश्वर आईआईटी पुराणा प्रपर्टी गोटे अच्छे डॉक्टर आमर तिवारी जी आम डायरेक्टर खड़गपुर कुछ दिन तले मत भेटापी जा मोर इच्छा अच्छे आपण सहयोग दरकार ये दी जगह आईआईटी ना खड़गपुर थिला जिते आम ओडिशा आईआईटी नथिला आम जो ओडिशा आईआईटी हो ओडिशा रे बहुत भल आईआईटी भी खड़गपुर आईआईटी तो तार तो इतिहास बहुत पुराना ये प्रॉपर्टी दीटा को आम ओडिशा रे विश्वस्तरीय रोजगार को जीवा पाई जेते जेते प्रकार भाषा दरकार सब गुड़ाक शिखेबार गोटे सेंटर कर उत्तर यूनिवर्सिटी ये कहते हैं तीन टा इंस्टिट्यूट अच्छी यहाँ तीन इंस्टिट्यूट नहीं है पास में रिजन हमारे आईआईएमटी है इंस्टीट्यूट ऑफ फिजिक्स है उत्कल यूनिवर्सिटी है इसकी बाएं ओर नीचे जाओ तो ऊपर जाओ तो आईआईटी खड़गपुर है आइजर नाइजर है फिर आइजर दूर में भुवनेश्वर में पहुंचे आइजर अच्छी इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंस अच्छी एम्स अच्छी यदि ओडिया किंवा कौन सी भारतीय पिला भुवनेश्वर को कमी आम भागीपर भुवनेश्वर जदि आम विश्वर 15 लैंग्वेज को बुझे पढ़े पार स्पैनिश जदि आम लैंग्वेज ये पढ़े पार्टी एंटर लैटिन अमेरिकन कंट्री रे एठी पढ़ी पिला माने
ଧର ଏମ୍ପ୍ଲୟବିଲିଟି ବଢ଼ିବ। ଆଜି ତ ସମୟ ହେଲାଣି ତାକୁ ଯିବା ପାଇଁ ପଡ଼ି ନପାରେ। ଟେଲି କମ୍ୟୁନିକେସନର ବ୍ୟବସ୍ଥା ହେଇଗଲାଣି, ଭିଡ଼ିଓ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ କମ୍ୟୁନିକେସନର ବ୍ୟବସ୍ଥା ହେଇଗଲାଣି। ଏବେ ଗୋଟେ ଲାଟିନ୍ ଆମେରିକାନ୍ କଣ୍ଟ୍ରି ସାଙ୍ଗରେ ଗୋଟେ ବୁଝାମଣା ଆମେ ସ୍ୱାକ୍ଷର କରିଲୁ ଯେ ସେଠିକାର ପିଲାମାନଙ୍କୁ କେମିତି ଆମେ ଏଠିକାର ଓପନ୍ ସ୍କୁଲ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ସ୍କୁଲ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଦେବୁ। ଭର୍ଚୁଆଲ କ୍ଲାସରୁମ୍ ଭାରତରେ ହେବ, ପିଲାମାନେ ପାଠ ପଢ଼ିବେ ଲାଟିନ୍ ଆମେରିକାନ୍ କଣ୍ଟ୍ରିରେ, ଭାଷା ଶିଖିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଆମେ ଭୁବନେଶ୍ୱରକୁ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଏ ପ୍ରକାର ଶିକ୍ଷା ଓଡ଼ିଆ ଲୋକଙ୍କ ପାଖରେ ଅଛି କ'ଣ? ଓଡ଼ିଆ ଲୋକଙ୍କ ପାଖରେ ବୌଦ୍ଧିକ କ୍ଷମତା ଛାଡ଼ିବାକୁ କିଛି ନାହିଁ। ସ୍ୱାଭିମାନ ଓ ବୌଦ୍ଧିକ କ୍ଷମତା ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ, ତୃତୀୟ କିଛି ନାହିଁ ଆମ ପାଖରେ। ଏଇ ଯେଉଁ ତିନିଟା ଯାକ ଜିନିଷକୁ ପୁଞ୍ଜି କରିକି ଆମେ ଯେଉଁ କହୁଛେ ନଲେଜ ବେସ୍ ଇକୋନୋମି ହେବ, ହେବ କେମିତି? କୋଉ କୋଉ ବିଧା ଗୁଡ଼ାକ ପଢ଼େଇଲେ ଜାଣିଲେ ରୋଜଗାର ବଢ଼ିବ? ବିଶ୍ୱରେ କୋଉ ରୋଜଗାର ଗୁଡ଼ାକର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି? ୟାର ଗୋଟିଏ ଆଧୁନିକ ରିସର୍ଚ୍ଚ ହବ୍ ଏ ଅଞ୍ଚଳ ହଉ, ଏ କଥା ମୁଁ ଆଇଆଇଟିର ଡାଇରେକ୍ଟର ଆଉ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆଇଆଇଟିର ଡାଇରେକ୍ଟର ତଥା ଏଠିକାର ଯେଉଁ ଶିକ୍ଷା ଅନୁଷ୍ଠାନ ଗୁଡ଼ିକ ଅଛି, ଭାରତ ସରକାର, ରାଜ୍ୟ ସରକାର, ନିଜସ୍ୱ ସଂଗଠନ ଗୁଡ଼ିକର, ପ୍ରାଇଭେଟ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ଗୁଡ଼ାକର, ଆପଣମାନେ ତାର ଅଂଶ ବିଶେଷ, ଲାଙ୍ଗୁଏଜ ଆଧାରିତ 21st century ଜବ୍ ରୋଲ୍ କୁ ତିଆରି କରିବାର ଭୁବନେଶ୍ୱର ଗୋଟିଏ କେନ୍ଦ୍ର ହେଇପାରିବ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ମୋର ବିଶ୍ୱାସ। ଏଇଟା ଗୋଟେ 2036 ଆଉ 2047ର ଟାର୍ଗେଟ ଡେଟ୍ରେ ଆମେ ଯିବା ଦରକାର। ୟାର କାମ କଲେ ୟାର ଆମ ଦେଶ ରାଜ୍ୟର ପଢ଼ା ଲିଖା ପିଲାମାନଙ୍କର ରୋଜଗାର ବଢ଼ିବ। ବନ୍ଧୁଗଣ, ଦାରିଦ୍ରତାରୁ ମୁକ୍ତିର ଏକମାତ୍ର ରାସ୍ତା ହେଲା ପାଠ ପଢ଼େଇବା, ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ ହେବା, ସ୍ୱାଭିମାନୀ ହେବା, ଦାରିଦ୍ରତାରୁ ମୁକ୍ତ ପାଇବା। ୟାର କୌଣସି ସର୍ଟକଟ୍ ନାହିଁ, ଏଠି ବହୁତ ଉଦାହରଣ, ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ନିଜେ ନିଜେ ଗୋଟିଏ ତାର ଲିଭିଂ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ। କାହାର ବାପା ପୁଞ୍ଜିପତି ନଥିଲେ କିମ୍ବା କାହାର ବାପା ବଡ଼ ବ୍ୟବସାୟୀ ନଥିଲେ ଯେ ଆପଣମାନେ ଆଜି ଏ ଜାଗାରେ ପହଞ୍ଚନ୍ତି। ଆପଣଙ୍କ ବାପା ଆପଣଙ୍କୁ ଉତ୍କଳ ୟୁନିଭର୍ସିଟିରେ, ରେଭେନ୍ସା କଲେଜରେ, ରମାଦେବୀରେ, ଏସ୍ସିଏସ୍ କଲେଜରେ ପାଠ ପଢ଼େଇଲେ, ତା ପାଇଁ ଆପଣମାନେ ଆଜି ଏଠି ବସୁଛନ୍ତି। ଆଉ ଆପଣମାନେ କୌଣସି ଗୁଣରେ କମ୍ ନୁହନ୍ତି ବିଶ୍ୱର କୌଣସି ଲୋକ ପାଖରେ। ତେଣୁ ଆଗାମୀ 15 to 25 years ଭିତରେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆମେ କହିଲୁ 4 ଜିନିଷ, ନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ, ଲାଙ୍ଗୁଏଜ, ଏଜୁକେସନ ଆଣ୍ଡ ଜବ୍ ଆଣ୍ଡ ଏମ୍ପ୍ଲୟବିଲିଟି। ମୋ ମତରେ ଯେଉଁ ଓଡ଼ିଆ ଗୋଟେ ସବୁ ପାଠର ଗୋଟେ ଆପ୍ଲାଏଡ୍ ପାର୍ଟ ଥାଏ। ଆମ ସମାଜର ଆମେ କୋଉଠି ନା କୋଉଠି ଗୋଟିଏ ଅସୁବିଧା ଅଛି। ଆମେ କେତେ ଦିନ କହିବା ଯେ ଆମେ ଗୋଟିଏ ନୌ ବାଣିଜ୍ୟର ମହାଶକ୍ତି ଥିଲୁ? ଆମେ କେତେ ଦିନ କହିବା ଯେ ଆମ ପାଖରେ ଖାରବେଳ ଥିଲେ? ଆମେ କେତେ ଦିନ କହିବା ଯେ କପିଳେନ୍ଦ୍ର ଦେବ ବଡ଼ ବଡ଼ ମନ୍ଦିର ବନେଇଥିଲେ? କେତେ ଦିନ କହିବା ଯେ ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ ଆମର ବଡ଼ ଦେବତା, ମହାପ୍ରଭୁ ବି ଆମକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବେ ଯଦି ଆମେ ଏଇ କଥାଟୁ ଖେଳି କହୁଥିବା? ଆଜି ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ଆମେ ତା ପାଇଁ ଟିକେ ଆଗେଇଛନ୍ତି, ସେଇଟା ଆଜି ଗୋଟେ ଶୁଭ ଅବସର। ଏ ପ୍ରକାର ବିଷୟକୁ ଯୋଡ଼ିକି ଗୋଟିଏ ବିଷୟରେ ଆମେ ଆଗେଇଛନ୍ତି ସମାଜର ସମସ୍ତଙ୍କର। ମୁଁ ବିଲକୁଲ ସରକାରର ଅଂଶ ଭାବେ କହୁନି, ଜଣେ ସ୍ୱାଭିମାନୀ ଓଡ଼ିଆ ଭାବେ କହୁଛି, ଏଇଟା ସମାଜର କାମ। ମୁଁ ଏଇ ପାଇଁ ଆଜି ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ଦଉଛି ଆମର ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଅଫ୍ ଓଡ଼ିଆ ଷ୍ଟଡିଜ୍ ଆଣ୍ଡ ରିସର୍ଚ୍ଚ। ମୁଁ ଏଇପାଇଁ ଖୁସି ଯେ ବୋଧେ ପ୍ରଥମ ସଂଗଠନ ମୁଁ ପାଇଲି କଲି, ଯେଉଁମାନେ କଲି ଯେ ଆମେ ପ୍ରୋବନ କରିବୁ, ମାଗଣାରେ କରିବୁ, ନହେଲେ ଏହି ବିଦ୍ୟାଦାନ, ଏହି ଜ୍ଞାନଦାନ, ଏଇଟା ଓଡ଼ିଆ ସମାଜରେ ଡିଏନ୍ଏରେ ଅଛି। ତେଣୁ ଆସନ୍ତୁ ଆମେ ସମସ୍ତେ ମିଶିକି ଆଜି ଗୋଟିଏ ଭଲ ଦିନ 18 October ଗୋଟିଏ ମାଇଲ ଖୁଣ୍ଟ ହଉ, ଭବିଷ୍ୟତ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ସ୍ମରଣୀୟ ଦିନ ହେଇକି ରହୁ, ଯେ ଦଳେ ଓଡ଼ିଆ ଲୋକ ବନ୍ଧୁମାନେ କେବେ ଗୋଟେ ବଡ଼ କଳ୍ପନା ପରିବର୍ତ୍ତନ ଗୋଟେ ବହୁତ ଜନସଭାରେ ତିଆରି ହୁଏନି, ଗୋଟେ ମାଇକ୍ରୋସ୍କୋପିକ ମାଇନୋରିଟି ହିଁ ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ କ୍ରାନ୍ତି ପରିବର୍ତ୍ତନର ଦୀପ ହେଇକି ଚଳେ, ନିଆଁ ହେଇକି ଚଳେ, ଗୋଟେ ଚିଙ୍ଗାରି ହେଇକି ଚଳେ। ମୋର ପୁରା ବିଶ୍ୱାସ ଆପଣ ଯେଉଁମାନେ ଏଇ କାମରେ ସଂଶ୍ଲିଷ୍ଟ ଅଛନ୍ତି, ଓଡ଼ିଶାକୁ, ଆମ ଭାରତକୁ
मजबूत करिवा पाई दृढ़ करिवा पाई स्वावलंबी स्वाभिमानी आत्मनिर्भर करिवा पाई आज राष्ट्रीय शिक्षा नीति अनेक सुजोग दौछि आम पुनर्वा ये कथा को आम भाषा आधारित करले आम आगे जावा से आज गोटे बहुत तो भल दिन मुझे समस्त को आउ थे अंतर कृतज्ञता जनाऊँ ये कार्यक्रम में सामिल होनेक अनेक शुभेच्छा।